आप घर पर ही लैपटॉप की बैटरी कैसे चेंज कर सकते हो। चलिए एज की इस वीडियो में देखते हैं। हेनिस लैब केयर बैटरी का अनबॉक्सिंग वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है, जे कि देख सकते हो। अब अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आपको लैपटॉप ओपन करने के लिए स्क्रू ड्राइवर सेट चाहिए या कौन सा भी चौथा वाला स्क्रू ड्राइवर चाहिए। अगर आपके पास स्क्रू ड्राइवर सेट नहीं है तो कहां से फ्री में ले सकते हो वो भी बताता हूं, अब कमेंट कर देना। और एक कौन सा भी कार्ड बहुत हेल्प करता है लैपटॉप ओपन करने में। और ये बैटरी के पिन सही से लगाना होगा और आपके लैपटॉप को फुल चार्ज पे रख कर उपयोग कर सकते हो। और ये लैपटॉप की बैटरी 2200 रुपीस में अमेजोन से ऑर्डर किया है। आपकी बैटरी का कोड नेम से सर्च करके ऑर्डर करना, वरना रॉन्ग बैटरी आएगी। और दोस्तों मुझे सपोर्ट करना।